तो एक बार फिर से दोस्तों आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक नई वीडियो जिसमें हमारे पास है 400 वाट का स्टीरियो एम्पलीफायर 200 प्लस 200 वाट का। ये पूरा एम्पलीफायर हमने बनाया है। तो आज इसकी पूरा फुल आपको रिव्यू दूंगा और डिटेल में आपको समझाऊंगा कि हमने इसके अंदर कौन से बोर्ड, कौन सा ट्रांसफार्मर और कैपेसिटर यूज किए। दोस्तों वीडियो इसलिए लेट आती है क्योंकि मुझे समय नहीं मिलता दोस्तों वीडियो बनाने में। तो मैं कोशिश करता हूँ कि वीडियो जल्दी से जल्दी लाऊं, पर समय नहीं मिलता है दोस्तों। लेकिन आपका सपोर्ट बना रहेगा तो वीडियो ज़रूर मिलती रहेगी। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जल्द से जल्द 1K की तरफ पहुँचा दीजिए सब दोस्तों। आप सभी के सपोर्ट से ही मेरा चैनल चल रहा है, आप सबके सपोर्ट से ही। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं इसका कैबिनेट खोल के आपको दिखा देता हूँ कि हमने किस तरह से एम्पलीफायर बनाया है। तो ये है दोस्तों अपना एम्पलीफायर जिसमें कि अपने 200 वाट का मोनो इस तरफ एक बोर्ड लगा है और 200 वाट का मोनो एक बोर्ड इस तरफ लगा है। इसमें अपने वही ओरिजिनल ट्रांजिस्टर यूज हुए हैं 2805200 और 1943 तोशिबा के दोनों तरफ। और देख लीजिए ये अपने ड्राइवर ट्रांजिस्टर पे लगे हैं TIP 41C TIP 42C और स्टड की रेजिस्टेंस लगी है। सब बिल्कुल एक नंबर क्वालिटी का बोर्ड है हमारा। और जो हमने इसमें ट्रांसफार्मर दोस्तों यूज किया है, ये ट्रांसफार्मर हमारा 24-0-24 और 12-0-12 डबल सप्लाई दोनों इसमें सप्लाई मिलती है। यही हमारा 24-0-24 10 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है जिसमें इसमें हमने कैपेसिटर जो यूज किए हैं हमारे 63 वोल्ट 10,000 माइक्रोफैड जो हमारा कैपेसिटर हमने यूज किया है। इसमें डबल कैपेसिटर की सप्लाई यूज की है। और ये हमारा ब्रिज लगा है और जो इसमें हमने प्रीएम्प यूज किया है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्रीएम्प है, बहुत ही शानदार। इसकी बेस दोस्तों इतनी तगड़ी है, मैं आपको इसकी साउंड टेस्ट भी दूंगा। और इसमें जो हमारा ब्लूटूथ कार्ड है ये अपना बड़ा वाला ब्लूटूथ कार्ड है, छोटा वाला नहीं है दोस्तों। ये आप बाहर से लुक देख सकते हैं दोस्तों एम्पलीफायर का किस तरीके का लुक है। उसमें हमारा माइक भी, उसके प्रीएम्प के अंदर माइक भी हमारा दिया गया है। इस माइक का भी हमने कनेक्शन नहीं किया है, वो भी कर देंगे। और ये छोटा ट्रांसफार्मर हमने अपने ये एक इसमें जो पीछे फैन लगाया है उसके लिए दिया है। ये देख सकते हैं दोस्तों, एक फ़ैन इस तरफ लगा है, एक फ़ैन दोस्तों इस तरफ भी हम लगाएंगे अभी। और ये इसकी फिक्सिंग है। ये इसमें पहले 3055 का ये एम्पलीफायर था जो आउजा टाइप एम्पलीफायर आता है, हमने उसको मॉडिफाई करके ये अपना 400 वाट स्टीरियो बना दिया है। तो मैं आपको एम्पलीफायर ऑन करके दिखाता हूँ। अभी इसमें स्पीकर कनेक्ट नहीं है, देख सकते हैं इसमें अपना एम्पलीफायर ऑन हो चुका है। अभी व्यू मीटर का कनेक्शन नहीं किया है तो अभी ये अपनी व्यू मीटर बंद है। आप ये फ़ैन की आवाज़ सुन सकते हैं, हमारी हाई स्पीड फ़ैन लगा रखा है हमने इसमें। और देखिए कि अभी थोड़ा इसमें तार जो उलझे हुए हैं थोड़े से, वो हम जिग टाई की सहायता से टाइट कर देंगे तो बिल्कुल सफाई से काम हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो ज़्यादा लंबी हो गई है तो चलिए मैं फटाफट से इसका साउंड टेस्ट आपको दे देता हूँ। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको साउंड टेस्ट कैसा लगा। तो दोस्तों हमने अपने स्पीकर कनेक्ट कर लिए हैं। ये वही स्पीकर है दोस्तों, आपने पहले भी मेरी वीडियो में देखे होंगे। ये स्पीकर ऊपर हमारे हैं, ऊपर जल गए थे। चारों स्पीकर मेरे जल गए थे एक एम्पलीफायर में। मैंने स्टेंजर PVT 501 में चला दिए थे थोड़ा ज़्यादा देर फुल वॉल्यूम पे, तो मेरे चारों स्पीकर जल गए थे। तो हमने चारों को रिकॉन किया था। तो देख सकते हैं इसमें हमने कितनी अच्छी कॉन लगाई थी जो वूफर वाली आती है, हार्ड वाली। तो चलिए अपने एम्पलीफायर को ऑन कर लेते हैं और मैं आपको इसका साउंड टेस्ट देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों एम्प ऑन हो गया है। ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेते हैं हम। ये कनेक्ट हो चुका है अपना। नॉन कॉपीराइट एनसीएस सॉन्ग चला लेते हैं दोस्तों। बेस है ये दोस्तों, ये बेस हमारी है, ये हमारी मिड है, ये ट्रेवल है। और वॉल्यूम ओनली 20 से 25%, 20% ओनली। मैं आपको बेस खोल के दिखाता हूँ स्पीकर का जंप कैसा है दोस्तों।
ओनली 20% वॉल्यूम पे 50% बेस, ये हमारी बेस है दोस्तों। बहुत ही तगड़ी बेस आ रही है दोस्तों, इतनी ज़बरदस्त बेस आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। कि मैं कमरे में चला रहा हूँ दोस्तों, इसमें मैं ज़्यादा वॉल्यूम पे नहीं चला सकता हूँ दोस्तों, क्योंकि इसकी वॉल्यूम बहुत ही ज़्यादा लाउड है। ये वॉल्यूम को मैंने 30%, ओनली 30, 35 और बेस को 60% ओनली। अब दोस्तों आप सुनिए बेस। बस दोस्तों, मैं इसको इससे ज़्यादा वॉल्यूम पे नहीं चला सकता हूँ, वरना पड़ोसी आ जाएंगे दोस्तों। तो आज की वीडियो बस यही थी दोस्तों, और मेरे चैनल वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि अभी दोस्तों ऐसी ही एम्पलीफायर की वीडियो आपको मिलती रहेगी दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो भी आज बहुत जल्द आने वाली है, दूसरा एम्पलीफायर भी हमारा रेडी हो चुका है दोस्तों, तो उसकी वीडियो भी बहुत जल्द आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। तो तब तक के लिए बस आज के लिए बस इतना ही, चलिए मिलते हैं कभी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।